ਹੈਲੋ ਦੋਸਤੋ, ਕੀ ਹਾਲ ਆ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਜ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਓਲੈਕਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹੀ ਆ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਸੀ ਉਹ ਓਲੈਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਰੋਡ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੂਗਾ ਕਿ ਕੌਣ ਇਹ ਫਰੋਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਫਰੋਡ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮਤਲਬ ਮੇਨ ਬੰਦਿਆਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੋ ਬੰਦੇ ਹੋਰ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਬਹੁਤ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਇਹ ਸਾਰਾ ਜੋ ਮੈਂ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਦੇਊਂਗਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਊਂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਮੇਨ ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਇਹ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਮੇਨ ਬੰਦੇ ਲੱਭੇ ਆ। ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਦੋ ਫਰੈਂਡ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਅਤੇ ਆਕਾਸ਼, ਦੋਨੇ ਬ੍ਰਦਰ ਆ, ਰਾਜਸਥਾਨ ਤੋਂ ਕੋਟਪੁਤਲੀ ਤੋਂ। ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਮਤਲਬ ਫਰੋਡ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਕੇ ਲੱਭ ਲਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੇਮ ਫਰੋਡ ਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਉਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਭ ਦਾ, ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਆ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਇੰਨੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਜੋ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਲਿੰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਯੂਟਿਊਬ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹ ਫਰੋਡ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਮੈਂਟ ਕੀਤੇ, ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤੇ ਅਸੀਂ, ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਨੰਬਰਾਂ ਨੂੰ ਲੱਭਿਆ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਕੇ। ਤਾਂ ਅੱਜ ਜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਤਾਂ ਫੁੱਲ ਐਂਡ ਫਾਈਨਲੀ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮੋਟਾ ਮੋਟਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਡਿਟੇਲ ਨਾਲ ਦੱਸਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫੈਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 2018 'ਚ ਫਰੋਡ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸ਼੍ਰੀਕਾਂਤ ਦੀ ਆਈਡੀ ਦਿਖਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ 5000 ਰੁਪਇਆ ਫਰੋਡ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ। ਤਾਂ ਭਈਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਰੋਡ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਚਲੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲਏ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਬਣਾਈ, ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਬਣਾਈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਵੀ ਕੱਢੀਆਂ, ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਰਲਿਆ ਇੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਸੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣਾ, ਠੀਕ ਆ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲ ਗਏ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਦਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਐਂ ਸੀਗਾ ਕਿ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਹੋ ਜਾਏ, ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਫਰੋਡ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਹੋਊਗਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਥਰੂ ਅਵੇਅਰ ਰਹੇ। ਤਾਂ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਦੂਜੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਥਰੂ ਪੂਰੀ ਨੌਲੇਜ ਮਿਲੂਗੀ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਬਟ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸੁਣਾਊਂਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਮੇਨ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਮਤਲਬ ਸਪਲਾਈ ਕਰਦਾ ਫੇਕ ਨੰਬਰਾਂ ਦੀ, ਪੇਟੀਐਮ ਨੰਬਰਾਂ ਦੀ ਅਤੇ ਬੈਂਕ ਅਕਾਊਂਟਸ ਦੀ, ਇਹ ਮੇਨ ਬੰਦਾ। ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਮੋਬਾਈਲ ਦੀ ਸ਼ੋਪ ਆ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਸੁਣੋ, ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸੁਣੋ ਤੁਸੀਂ। ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ, ਹਾਂ ਹਾਂ ਬਾਈ, ਕੀ ਚੱਕਰ ਸੀ ਫਿਰ? ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ, ਹਾਂ ਬਾਈ, ਕੀ ਚੱਕਰ ਫਿਰ? ਤੂੰ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਡਲਵਾਣੇ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਮੇਨ ਬਾਤ ਹੀ ਹੈ। ਬਹਿਣ ਚੋ ਕਹਾਂ ਲਗਾਇਆ ਫੋਨ ਹੈ ਤੂੰ? ਕਹਾਂ ਲਗਾ ਰਹਾ ਤੂੰ ਫੋਨ? ਮੈਂ ਬਤਾਊਂਗਾ ਕਹਾਂ ਲਗਾ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਤੂੰ ਤੇਰਾ ਬਹਿਣ ਚੋਦੀ ਫੋਨ ਕਹਾਂ ਲਗਾ ਰਹਾ ਤੂੰ ਫੋਨ? ਬਹਿਣ ਚੋਦ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕਹਾਂ ਲਗਾ ਰਹਾ ਤੂੰ? ਬੋਸੜੀ ਦਾ ਛੋਰੀ ਚੋਦੀ ਫੋਨ ਫੋਨ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਬਹਿਣ ਚੋਦ ਕਹਾਂ ਲਗਾ ਰਹਾ ਜਾਣ ਸਾਲਾ? ਮੈਂ ਲਗਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਹਾਂ ਵੀਰ ਚੋ ਵੀਰ ਪੀ ਯਾ ਬਗਾਨ ਲਗਾ ਰੋ ਫੋਨ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਚਲੇਗਾ ਵੀ ਤੇਰੇ ਪੇ ਤੇਰੀ ਡਿਟੇਲ ਨਿਕਲਵਾ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਸਾਰੀ ਕੋਲ ਡਿਟੇਲ ਮੈਂ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਤੇਰੇ ਕੋ। ਮੈਂ ਨਿਕਲਵਾ ਯਾਰ ਨੰਬਰ ਅਲਵਰ ਦੇ ਤੂੰ ਤੂੰ ਅਲਵਰ ਦੇ ਕੋਲ ਮਤ ਕਰਾ ਤੂੰ ਅਲਵਰ ਦੇ ਤੂੰ ਯਾ ਨੰਬਰ ਦੇ ਕੋਲ ਮਤ ਕਰਾ ਮੈਂ ਸ਼ੋਪ ਕੀਪਰ ਹੂੰ ਉਸਨੇ ਮੈਨੇ ਤੋ ਪੈਸਾ ਦਿਆ ਉਸਕੇ ਲਿਏ ਤੋ ਠੀਕ ਹੈ ਹੈ ਯਾ ਨੰਬਰ ਕੋਲ ਲਗਾ ਰੋ ਤੂੰ ਤੇ ਤੂੰ ਯਾ ਨੰਬਰ ਦੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਲਗਾ ਤੂਨੇ ਤੇਰੇ ਸਾਰੀ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਤੇਰੇ ਅਕਾਊਂਟ ਮੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੂੰ ਕਹੀਂ ਵੀ ਹੋ ਰਹਾ ਮੇਰਾ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਤੋ ਸ਼ੋਪ ਕੀਪਰ ਹੂੰ ਵੋ ਤੋ ਮੈਂ ਤੋ ਪੈਸਾ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ ਵੋ ਮੇਰੇ ਕੋ ਕਰ ਰਹਾ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸਮੇ ਕਿਆ ਹੈ ਆਪ ਉਨਕੋ ਕਾਲ ਕਰੋ ਤਾਂ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦੇ ਤੂੰ ਨੰਬਰ ਤੇਰੇ ਪਾਸ ਤੈਨੇ ਕਿਉਂ ਪੈਸੇ ਡਲਾ ਦੇ ਹੁਣ ਲਈ ਮੇਰਾ ਮੇਰਾ ਤੇ ਕਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪ ਅਰੇ ਸਾਰੀ ਫਰੋਡ ਕਾਮ ਤੂੰ ਕਰਵਾ ਰਹਾ ਸਾਰੀ ਫਰੋਡ ਸਿਮ ਤੂੰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਰਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਕਰਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਤੂੰ ਤੂੰ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰ ਲੇਗਾ ਮੇਰਾ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕਾਲ ਮਤ ਕਰਾ ਤੂੰ ਇਸ ਨੰਬਰ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਫੋਨ ਆਏਗਾ ਕਿਮ ਕਰ ਸਕਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਕਰ ਸਕਾ ਨਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰ ਲੈ ਸਾਰਾ ਨੰਬਰ ਤੂੰ ਲੈ ਇਹ ਨੰਬਰ ਮੈਂ ਬੰਦ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ ਕਾਲ ਲੈ ਅਭੀ ਲੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਬਤਾ ਦੂੰ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦੋ ਤੇ ਬਤਾ ਬਤਾ ਦਾ ਕਾਲ ਕਰੋ ਨੰਬਰ ਹੈ ਤਾਂ ਸਬਰ ਦੇ ਕਾਲ ਕਰ ਅਭੀ ਰੁਕ ਅਭੀ ਤੇਰੇ ਸਾਰੀ ਜਬ ਲਗਾਉਂਗਾ ਨਾ ਤੇਰੇ ਲਾਗਿੰਗ ਜਬ ਆਗੇ ਪਿੱਛੇ ਪਤਾ ਹੈ ਜੋ ਤੂੰ ਮੁਝੇ ਜਾਣਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਬਖਤਲ ਸੇ ਬੋਲ ਰਹਾ ਹੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਮੁਝੇ ਪਤਾ ਹੈ ਹਾਂ ਪਤਾ ਹੈ ਮੁਝੇ ਬਖਤਲ ਸੇ ਬੋਲ ਰਹਾ ਤੂੰ ਹਾਂ ਬਖਤਲ ਸੇ ਬੋਲ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਰ ਲੈ ਜਾ ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਲੇਕਿਨ ਕਾਲ ਮਤ ਕਰ ਇਸ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕੇ ਡਾਲ ਕੁਛ ਵੀ ਡਾਲ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰ ਤੂੰ ਬਖਤਲ ਅਰੇ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕਰੂੰਗਾ ਦਾਉਂ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿਮ ਕਰ ਸਕਾ ਜਿਤਨਾ ਨੰਬਰ ਤੇਰਾ ਜਿਤਨਾ ਨੰਬਰ ਆਏਗਾ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਬਲੈਕ ਲਿਸਟ ਮੈਂ ਡਾਲ ਰਹਾ ਹੂੰ ਡਾਲੀ ਜਾ ਤੂੰ ਕਰੀ ਜਾ ਕਾਲ ਤੂੰ ਕਿਤਨਾ ਨੰਬਰ ਡਾਲਾਂਗਾ ਮੈਂ ਦੇਖੂੰ ਕਿਤਨੀ ਗਾਲੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਤੂੰ ਤੂੰ ਬਤਾ ਤੋ ਰਹੂੰ ਤੂੰ ਇਹ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕਾਲ ਮਤ ਕਰਾ ਉਹਨੇ ਬਾਤ ਕਰ ਜਿੰਨੇ ਤੇਰਾ ਪੈਸਾ ਲਿਆ ਯਹਾਂ ਮਤ ਕਰਾ ਮੈਂ ਤੋ ਪੈਸਾ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ ਉਨਕੇ ਲਿਏ ਅਪਨਾ ਤੋ ਇਹ ਹੈ
अपना तो बीसी ले रखा, पैसा दे रहा, वो ट्रांसफर कर रहा मेरा में, लेकिन मेरे पास क्यों कॉल कर रहे हो आप? अरे तू भी तो उसी गैंग में शामिल है। अरे शामिल हूँ तो मुझे पकड़वा दे तू, जा ठीक है। अरे तू पकड़े गए हो? हाँ पकड़वा देगा, फोन करूंगा नहीं करूंगा पैसा। हाँ जी, तां देखिया तुसीं मतलब ये किदां गल करदा, इहनूं कोई डर ही नहीं हैगा, जिवें इह सिद्धा कहिंदा कि मेरे ते पुलिस केस करना कर दो, तुसीं जो करना कर दो, मैं नहीं किसे तो डरदा। असीं इहनूं कहा कि असीं बार बार तैनूं कॉल करांगे, उह कहिंदा तूं करी चल, तेरे नंबर ब्लॉक पाऊंगा, पर एक गल आ वी उह नंबर बंद नहीं करदा आपदा, क्योंकि उहदा मेन नंबर आ। तां मैं तुहानूं दस्सदा वी इह सानूं मेन नंबर मिलिया किवें आ। की होया कि मेरे फ्रेंड जिहड़ा शाम ते आकाश, इन्हां नूं मोबाइल चाहिए सी, तां इन्हां ने की कीता, सेम जरिया उही सेम चीज़ जो मेरे नाल, मैं भी ओलेक्स से सर्च किया, इन्हां ने भी किया, इन्हां नूं भी एक आईफोन 8 दिख रहा है, 38,000 रुपए का 3 महीने चलिया। सब तो पहला गल कि घट रेट के जो मोबाइल तुहानूं दिसे तां तुसीं कदे भी प्लीज़ डील ना करो, क्योंकि वह फ्रॉड ही हुंदा। ते शाम ने मैसेज किया कि भी सानूं मोबाइल चाहिए, तो उह बंदे ने की किया भी मैनूं कॉल करो। ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਚਾਹੀਦਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਦੇਖ ਅਸੀਂ ਸ਼੍ਰੀ ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਆਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਮੋਬਾਈਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਮਿਲ ਕੇ ਮੋਬਾਈਲ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਕਰਦਾ ਵਾ ਉਹ ਲੋਕੇਸ਼ਨ, ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ। ਸ਼ਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦਾ, ਕੋਟਪੁਤਲੀ ਦਾ। ਫਿਰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਬੜੀ ਗੇਮ ਘੁਮਾਉਂਦੇ ਆ। ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜੀ ਮੈਂ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦਾ, ਮੈਂ ਜੋਬ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਪਰ ਮੇਰੀ ਸ਼ਿਫਟਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਯਕੀਨ ਦਵਾਉਂਦਾ, ਠੀਕ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਦਵਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਮੋਗੇ ਦਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਿਫਟਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਆਪਣੀ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਗੇ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦੂੰਗਾ। ਬੰਦਾ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਠੀਕ ਆ ਵੀ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਚੁੱਕਿਆ, ਇਹਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਊਗਾ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਉਹਨੇ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲਿਆ। ਯਕੀਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲ ਠੀਕ ਆ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਕਿਵੇਂ ਦੇਗਾ? ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੋਬਾਈਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਰਸਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ। ਸ਼ਾਮ ਜੋ ਮੇਰਾ ਫਰੈਂਡ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੋਚਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਪਾਰਸਲ ਕਰੂਗਾ, ਬਟ ਬਿਨਾਂ ਯਕੀਨ ਤੋਂ, ਮਤਲਬ ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਨਾ ਉਹਨੇ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲਏ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਆ, ਅਤੇ ਵੀ ਉਹ ਯਕੀਨ ਇੰਨਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬੰਦਾ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਪੈਸੇ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਗੱਲ ਆ ਬਈ, ਪੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਮੋਬਾਈਲ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚਰੀਟ ਹੋਈ ਤਾਂ ਵਾਪਸ ਮੋੜ ਦਿਓ। ਬੜਾ ਯਕੀਨ ਦਵਾਉਂਦੇ ਆ, ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਉਹ ਆਪਕੋ ਯਕੀਨ ਦਿਲਾਏਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪ ਪੂਰੇ ਉਸਕੇ ਜੰਗਲ ਮੇਂ ਫਸ ਜਾਓਗੇ। ਤੋ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਭਈਆ ਦੇਖ ਠੀਕ ਆ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਦੇ ਆਈ ਡੀ ਪਰੂਫ ਤਾਂ ਸੈਂਡ ਕਰ, ਮੇਰਾ ਫਰੈਂਡ ਕਹਿੰਦਾ। ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਠੀਕ ਆ, ਉਹ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਫੇਕ ਆਈ ਡੀ ਪਰੂਫ ਜੋ ਸ਼੍ਰੀਕਾਂਤ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਉਹ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀਤੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਇਹਨੂੰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡ ਨੂੰ। ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਫਰੈਂਡ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਦਾ, ਠੀਕ ਆ ਭਈਆ ਸਾਨੂੰ ਡੀਲ ਠੀਕ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿਓ। ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਠੀਕ ਆ ਭਈਆ ਅਸੀਂ ਮੋਬਾਈਲ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਛੁੱਟੀ ਲੈਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਮੈਂ ਕੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, CISF ਵਾਲੇ ਛੁੱਟੀ ਕੱਟਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ 1 ਘੰਟੇ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਲੈਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਜਾਊਂਗਾ ਸਪੈਸ਼ਲ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮਤਲਬ ਪੇਮੈਂਟ ਕਰ ਦਿਓ। ਉਹ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੇਮੈਂਟ ਕਿਉਂ ਕਰੀਏ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੋਬਾਈਲ 'ਤੇ ਸੈਂਡ ਕਰ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲ ਠੀਕ ਆ ਮੈਂ ਮੋਬਾਈਲ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਉਹ ਫਿਰ ਰਸਤੇ 'ਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਕਿਸੇ ਪੱਖੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੈਠ ਕੇ ਐਸ਼ੋ ਕਰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬਾਈਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਵਾ ਬਹੁਤ ਵੱਜ ਰਹੀ ਆ। ਉਹ ਫਿਰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਰਸਤੇ 'ਚ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਬਸ ਮੈਂ ਛੁੱਟੀ ਲੈ ਲਈ ਆ, ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਅਕਾਊਂਟ 'ਚ 5,000 ਰੁਪਈਆ ਤਾਂ ਪਾ ਦਿਓ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਯਕੀਨ ਹੋ ਜਾਵੇ ਮੈਂ ਐਡੀ ਮਹਿੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੈਂਡ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਸ਼ਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸੈਂਡ ਕਰਨਾ, ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਸੈਂਡ ਕਰ। ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਫਿਰ ਉਹ ਫੇਕ ਫੋਟੋਆਂ ਨੈੱਟ ਤੋਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜੋ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਚਲਾ ਰਹੇ ਆ, ਓਵਰਨਾਈਟ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਫੋਟੋਆਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਸੈਂਡ ਕੀਤੀਆਂ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਠੀਕ ਆ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸੈਂਡ ਕਰਤਾ। ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਉਹਨੂੰ 5,000 ਰੁਪਈਆ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਫਿਰ ਉਹ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਫੋਨ ਕਰਦਾ, ਅਗਰ ਫਰੋਡੀ ਆ, ਫਰੋਡੀ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਰੋਡ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਫੋਨ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬਈ 5,000 ਰੁਪਈਆ ਦਾ ਕਰਤਾ ਪਰ ਮੈਨੂੰ 10,000 ਰੁਪਈਆ ਹੋਰ ਸੈਂਡ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਪੈਸੇ ਕੱਟ ਲਏ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਮੋਬਾਈਲ ਮਿਲੂਗਾ। ਮੇਰਾ ਫਰੈਂਡ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੋਬਾਈਲ ਮਿਲੂਗਾ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਹੀ ਡੀਲ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ, ਵੀ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਕੱਲ੍ਹ ਕਹਿੰਦਾ ਠੀਕ ਆ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਉਹ ਫਰੋਡੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ 24 ਘੰਟੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਤੁਹਾਡੇ ਆਰਮੀ ਕੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਬਾਈਲ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਆ, ਅਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਦਿਨ ਆਉਂਦਾ, ਨੈਕਸਟ ਡੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਨੈਕਸਟ ਡੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫੋਨ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਮੋਬਾਈਲ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। 2 ਵਜੇ ਜਦੋਂ 12 ਵਜੇ ਜਾਂਦੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਦਾ, ਸ਼ਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਕੀ ਚੱਕਰ ਆ ਮੈਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਕਿਆ ਹੋ ਗਈ? ਤਾਂ ਫਰੋਡੀ ਬੰਦਾ ਬੋਲਤਾ ਕਿ ਬਈ ਦੇਖੋ ਉਹ ਕੋਰੀਅਰ ਵਾਲੋਂ ਨੇ ਪੰਗਾ ਕਰ ਦਿਆ, ਉਸਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੋਨ ਲਗਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਗਰ ਆਪ 10,000 ਰੁਪਈਆ ਸੈਂਡ ਕਰੋ ਹਮੇ ਦੋਗੇ ਤੋ ਤਭੀ ਹਮ ਮੋਬਾਈਲ ਸੈਂਡ ਕਰੇਂਗੇ। ਤੋ ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਵੋ ਬੋਲਤਾ ਕਿ ਭਈਆ 10,000 ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿਓ ਤੋ ਆਪਕੋ ਮੋਬਾਈਲ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਤੋ ਸ਼ਾਮ ਤਬ ਬੋਲਤਾ ਕਿ ਬਈ ਦੇਖ ਮੁਝੇ ਤੇਰਾ ਮੋਬਾਈਲ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ, ਔਰ ਐਸੀ ਕੋਈ ਓਵਰ ਉਹ ਤਬ ਤੱਕ ਸ਼ਾਮ ਓਵਰਨਾਈਟ ਕੋ ਓਪਨ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲੈਤਾ ਹੈ। ਤੋ ਸ਼ਾਮ ਉਸਕੋ ਬੋਲਤਾ ਕਿ ਭਈਆ ਮੁਝੇ ਤੇਰਾ ਮੋਬਾਈਲ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ, ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਮੋਬਾਈਲ ਵਾਪਸ ਰੱਖ ਔਰ ਮੁਝੇ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਮੋੜ ਦੇ। ਤਬ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਉਹ ਬੋਲਤਾ ਹੈ ਕਿ ਭਈਆ ਦੇਖੋ ਪੈਸੇ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਤੇ,
जब आपको मोबाइल मिलेगा आप मोबाइल को रिटर्न कर देना, तभी मैं आपको पैसे दे दूंगा। तो श्याम बोलता है ठीक है भैया मोबाइल मिल, कब तक मिलेगा? वो बोलता है कि भैया आपको अगले दिन मिल जाएगा। वो कहता है यार पहले तो तू बोल रहा था कि आज मिल जाएगा। वो बोला कि भाई नहीं है, कोरियर वाले ने पंगा कर दिया, इसलिए मैं आपको कल का दिन दे रहा हूँ। तो श्याम बोलता है ठीक है भैया कल तक वेट कर लेते हैं। तो वेट करता है शाम का, अगले दिन 12 बजते हैं, क्या होता है कि शाम को कोई फ़ोन कोई कॉरियर नहीं आता। तो शाम उसको फ़ोन लगाता है तो उसका फ़ोन बंद होता है। तो तब क्या होता है कि शाम को डाउट होता है कि यार पंगा पड़ गया, मतलब कोई तो कोई प्रॉब्लम होगी जिसकी वजह से उस बंदे ने ये नंबर बंद कर लिया। तो क्या होता है फिर शाम यूट्यूब पे या गूगल किसी फ्रेंड से बात करता है, तो वो उससे बोलता है कि भैया देख नेट पे काफ़ी ये फ्रॉड हो रहे हैं, श्रीकांत की आईडी दिखाते हैं। तो शाम तो जब ये शाम बात सुनता है तो शाम को शौक लग जाता है कि भैया उसका भी 5000 रुपया चला गया। उसका बहुत फील हुआ, शाम पूरा टेंशन में था क्योंकि उसने बड़ी मेहनत से वो पैसे इकट्ठे किए थे जिसमें से उसका 5000 रुपया चला गया। मेहनत का 1 रुपया और मेहनत का 1 लाख रुपया हो, पर वो मेहनत का ही होता है। जब उसमें से 1 रुपया भी कम होता है तो बहुत दुख लगता है, अगर नाजायज लगता है। ठीक है, तो ऐसा ही हुआ। फिर शाम अपने भाई आकाश को बोलता है कि भैया मेरी हेल्प करो। उसने आकाश को बात बोली, फिर आकाश ने क्या किया कि मेरी ये वीडियो देखी और मेरे नंबर पे कॉल किया। तो उन्होंने मेरे से बात की, मैंने कहा भैया देखो मुझे मेरे तो पैसे मिल गए थे। उसने पूछा आपको कैसे मिले? मैंने बोला कि भैया मैंने उसके FBID से पैसे निकाल लिए थे, कि FBID से उससे कॉन्टैक्ट किया उसके दोस्तों को उसके घर वालों को और उसने मुझे पैसे मोड़ दिए थे। मैंने कहा आप भी ऐसा करो। तो फिर आकाश कहता है ठीक है भैया हम ट्राई करते हैं। तो क्या होता है फिर आकाश शाम ट्राई करता है, मेरा फ्रेंड ट्राई करता है उसको कॉल लगाने की जो जिसने फ्रॉड किया था, तो उसका नंबर तो बंद आता है, फिर वो उसको कॉल ही नहीं कर पाया। तो फिर आकाश अपने भाई से शाम से कहता है कि भैया देख ऐसे पैसे वापस नहीं मिलेंगे, हमको कोई और जुगाड़ लगाना पड़ेगा। अब आकाश जो सारी की सारी डील हैंडल करता है, जो मेरा दूसरा फ्रेंड है आकाश उसका भाई है सगा, वो तो वो डील करता है। वो क्या करते हैं, वो फिर एक बार ओलेक्स पे सर्च करते हैं तो उनको एक और ऐड दिख जाती है, और उनको ऐड देख के ही पता चल जाता है कि ये फ्रॉड है। तो वो क्या करते हैं उसे मैसेज करते हैं, वही सेम चीज़ वही, वो उसको नंबर सेंड करता है। जब वो कॉल लगाते हैं वो बोलते हैं कि भैया ऐसे ऐसे करके देखो हम आपको मतलब सेंड कर देंगे। तो आकाश बोलता है कि ठीक है भैया नहीं देखो मेरे साथ ऑलरेडी फ्रॉड हो चुका है, आप मेरे पैसे वापस कर दो। तो वो बंदा आगे से कसम भी खा लेते हैं क्योंकि उसने तो फ्रॉड किया नहीं, वो तो अभी नया है, दूसरा बंदा है जो फ्रॉड करने वाला वो तो पहला था। तो वो क्या कहता है भैया मुझे कसम है, मैं अपने माँ बाप की कसम खा लेता हूँ, मैंने वैसा नहीं किया, मैंने पैसे नहीं लिए। तो वो बोलता है कि भैया देख तेरे दूसरे बंदे ने मेरे पैसे लिए, मेरे फ्रेंड ने बोला कि तेरे दूसरे बंदे ने मेरे से पैसे लिए 5000 रुपया पेटीएम में, मैं स्क्रीनशॉट भी सेंड कर देता हूँ। तो वो बोलता है कर दे। तो जब वो स्क्रीनशॉट सेंड करता है तो वो बोलता है भैया नहीं हमारा नहीं है। तो वो शाम बोलता है, मेरा फ्रेंड बोलता है कि भाई देख तू मेरे से पेटीएम ले ले, पेटीएम मेरा नंबर पेटीएम ले ले और तू मुझे मेरे जो पैसे हैं वो वापस इसमें कर दे। तो वो बोलता है कि ठीक है भैया मैंने फ्रॉड तो नहीं किया, पर मैं आपकी हेल्प करूंगा कि आपके पैसे आपके अकाउंट में डलवा दूंगा, तो उसके लिए मुझे आप पेटीएम दे दो। शाम ये बड़ी गलती कर जाता है, मेरा फ्रेंड ये बहुत बड़ी गलती कर जाता है कि उसको पेटीएम दे देता है। तो जो फ्रॉडी बंदा होता है वो क्या करता है, वो सबसे पहले जिसने उसके साथ फ्रॉड किया था वो अपने दूसरे वाले बंदे को पेटीएम उसका दे देता है, मतलब वही जो पहले वाला नंबर है उसको पेटीएम दे देता है। पहले वो आप पेटीएम लेता है, फिर वो अपने बॉस को सेंड करता है जो उनका मेन होता है, मतलब मेन वही था जो मतलब मेरे फ्रेंड को फ्रॉड हुआ था वही था। तो उसने क्या किया, उसने उसका पेटीएम लेते ही सबसे पहले उसमें नंबर उसके डिलीट कर दिए और उसमें अपना आप नंबर डाल के उसका पासवर्ड चेंज कर दिया। शाम को मैसेज आता कि आपके अभी अभी मतलब पासवर्ड चेंज हो गया है। तो शाम वेट करता है कि चल ठीक है भैया हमारा तो पैसा मिल ही जाएगा, वो हमारी ज़रूर हेल्प करेगा। तो क्या होता है कि तब शाम की जीमेल आईडी में एक मैसेज आता है कि 8003104109 जो नंबर मैं आपको हाईलाइट कर रहा हूँ, इस बंदे ने मनजीत सिंह नाम रख लिया है और ये पेटीएम यूज़ कर रहा है। तो वो बंदा बोलता है, शाम मेरा फ्रेंड फ़ोन करता है फ्रॉडी को, भैया कब तक मेरे पैसे मिलेंगे? तो तब आगे से फ्रॉडी बोलता है, देख भाई ना तो तेरा पैसा मिलेगा ना पेटीएम मिलेगा। तो वो इतनी बात करके फ़ोन बंद कर देता है। उसके बाद शाम बहुत ट्राई करता है नहीं मिलता, काश भी ट्राई करता है उसको कांटेक्ट नहीं हो पाता। तो शाम मेरा फ्रेंड दोनों फ्रेंड टेंशन में आ जाते हैं कि भैया ये भी गया अब उन पेटीएम भी गया, अब जो फ्रॉड होगा। सबसे बड़ी टेंशन ये थी कि भी अगर वो किसी के साथ फ्रॉड करेगा तो मेरा ही नंबर जाएगा, मेरे मेरी डिटेल लीक होगी और मैं ही पकड़ा जाऊंगा कल को। तो क्या होता है कि शाम फिर मेरे से कॉन्टैक्ट करते हैं, भैया वेट करो पहले ट्राई करो कि पेटीएम वालों को बोलो कि मुझे मेरा नंबर ऐसे करके वो चोरी हो गया था उसमें मोबाइल चोरी हो गया उसमें पेटीएम किसी ने उठा के अपना नंबर डाल दिया। तो भैया पेटीएम वालों बात नहीं सुनते, वो कहते हैं कि अगर आपकी
मतलब पेटीएम में नंबर होगा तो तभी आप उसको मतलब बंद कर सकते हो। बट अगले दिन क्या होता है कि शाम की जीमेल आईडी में एक मैसेज आता है। ये मैसेज शाम की मतलब सारे के सारे प्लान को बदल देता है। मतलब सबसे मेन पॉइंट तो यही है कि ये सारी की सारी गेम को ही घुमा देता है। तो शाम के मोबाइल में मैसेज आता है कि भैया अभी अभी मतलब आपके अकाउंट में किसी शकीर खान ने 5000 रुपया सेंड किया है। शाम को जब मैसेज दिखता है तो शाम बोलता है कि यार ये क्या हुआ, अभी मेरी जीमेल आईडी उसमें लगी रह रही। जब शाम को ये पता चलती है तो शाम के पास बड़ा तगड़ा प्रूफ आ जाता है। तो शाम खुश हो जाता है कि ठीक है भाई, उनकी डिटेल अब मिलनी शुरू हो गई है। मतलब कि वो बंदा फ्रॉडी जो था वो इतना खुश था पेटीएम नंबर लेके, वो भूल ही गया कि भैया उसको नंबर के साथ साथ जीमेल आईडी भी डिलीट करनी है। वो कर ही नहीं पाया, मतलब ट्राई तो किया होगा पर बिना पासवर्ड के वो कर ही नहीं पाया, क्योंकि जीमेल का अलग पासवर्ड चलता है। तो पता नहीं भूल गया, पता नहीं ऐसा हुआ कुछ हुआ। तो क्या होता है कि अभी July 27 को शाम को 1:43 में मेल आती है कि 5000 रुपया मेन बंदे ने, जो बंदा मतलब कि पेटीएम यूज़ कर रहा था उसका नंबर चेंज करके उसने किसी मुनफिद खान को पैसा सेंड किया है। नंबर नोट कर लो, मुनफिद खान का, जी भी मेन ही है 7023595895, ये मेन बंदा है। मैं आपको बताता हूँ सारे बंदे मेन कौन है। फिर क्या होता है कि फिर 2:42 पे शाम को मैसेज आता है कि 5000 रुपया अभी अभी उसने शकीर खान से रिसीव किया है। शकीर खान का नंबर नोट कर लो 6376863165। आगे फिर गेम और चेंज हो जाती है। July 28 को शाम को 10:00 सुबह के 10:45 मैसेज आता है कि भी उस मेन बंदे ने फिर मुनफिद खान को पैसा सेंड किया है 1000 रुपया। फिर 11:30 के करीब करीब शाम को मैसेज आता है, मेल आती है कि 3000 रुपया उसने फिर किसी मुनफिद खान को सेंड किया है, मतलब कि वही बंदे को वो सेंड कर रहा है। तो फिर 12:30 शाम को मेल आता है कि 2500 रुपया और सेंड किया है मुनफिद खान को। फिर उसी 2 घंटे बाद फिर मैसेज आता है कि 3000 रुपया शकीर खान को सेंड किया गया। अब देखो ये डिवाइड कर रहे हैं पैसों को कि जो जितना कमाएगा उसको उतना, फ्रॉड में जो पैसा कमाते हैं उसको उसका हाफ दे दिया जाता है। तो शकीर खान ने मतलब 6000 कमाया तो 3000 रुपया उसने उसको दिया। फिर क्या होता है कि भाई 4:48 में 5500 फिर वो शकीर खान से रिसीव करता है। अब शकीर खान ने किसी के साथ फ्रॉड किया होगा तो शकीर खान ने उस मकी अगर उसके साथ 11000 का फ्रॉड हुआ तो वो 5500 रुपया उसको सेंड कर रहा है। मतलब वो पैसा घुमा रहे हैं, मतलब एक जगह पे नहीं रखते, वो सीधा अकाउंट में सेंड नहीं करते, सबसे पहले वो पैसा घुमाएंगे चारों में चारों कि चारों के चारों, अगर एक का पेटीएम कंपनी बंद कर देती है तो दूसरे के अकाउंट में पैसे तो रहेंगे ना। तो क्या होता है 12:24 अगले दिन 12:30 के करीब करीब फिर उसको मैसेज आता है, मेल आती है शाम को कि भी शकीर खान को 5000 रुपया सेंड किया गया है। इतने मैसेज देखकर शाम पगला जाता है कि भैया ये हो क्या रहा है, ये चल क्या रहा है, मतलब इतना बड़ा फ्रॉड। फिर 1:30 के करीब करीब फिर 5000 रुपये का सेंड आता है कि वसीम अकरम के नाम को पैसा सेंड किया गया है। उसका नंबर प्लीज भैया नोट कर लो 9529994786। ये नंबर वसीम अकरम है, ये भी इनके गैंग का बंदा है, ये भी मेन ही है भैया। अगली गेम अगली चीज़ सुनो कि 11:04 July 30 को अगले दिन 11:00 के करीब करीब वो जो मेन बंदा था जिसकी मोबाइल शॉप है, वो बंदा किसी का रिचार्ज करता है 20 रुपये का। वो आइडिया का नंबर है, उसका नंबर नोट कर लो 7773856659। भैया इससे एक बात तो श्योर होती है कि उसकी शॉप पे कोई कस्टमर आया और उसने 20 का रिचार्ज करवाया। अब उस कस्टमर की हेल्प से पता चलेगा कि ये कौन है, किस कहां से रिचार्ज करवाया, क्यों करवाया, क्योंकि आजकल सभी जियो का यूज़ कर रहे हैं। ये कोई बंदा ही होगा, कोई बेचारा मतलब जियो नहीं ले सका, जहाँ उसके पास कीपैड वाला फ़ोन होगा तो उसने 20 रुपये का रिचार्ज करवाया। तो ये नंबर भी आप नोट कर लो, आप यही बंदे को फ़ोन लगा के पूछ भी सकते हो कि ये कौन है, कैसे है, कहाँ से है। हमने तो कॉल नहीं लगाया क्योंकि हमारे पास और डिटेल अभी आ रही थी, हम अभी एक्शन नहीं ले रहे थे। तो फिर शाम को 2 दिन बाद शाम पूरा जोर लगा देता है कि मुझे मेरा पेटीएम मिल जाए, कहीं ना कहीं से मैं अपना पेटीएम से पैसा निकाल लूँ, पर नहीं, कंपनी मना कर देती है। तो आगे क्या होता है कि 5:09 5:00 करीब करीब शाम को मैसेज आता है कि फिर उसने शकीर खान से 3500 रुपया 3500 रुपीज़ रिसीव किए हैं। तो भैया जो
फिर शाम ट्राई करता है, फिर शाम कंप्लेन कर देता है पेटीएम वालों को, भैया देखो मेरे साथ फ्रॉड हो रहा है ऐसा ऐसा। पर नहीं, वो बात ही नहीं सुनते भैया, वो पेटीएम वाले बात नहीं सुनेंगे आपकी, बस तो एक सिर्फ उनके जो हो जाए वो माँ के लाडले ऐसे हैं कि बस कि उनको चाहिए कि बस कस्टमर फोन करे ही ना हमें, वो कस्टमर का फोन कट करने की कोशिश करते हैं। तो भैया मैं पेटीएम के बारे में बुरा नहीं बोल रहा, मैं ना पेटीएम के खिलाफ हूँ, मैं जो चीज़ मुझे दिख रही है या दिखी है या दिखाई गई है वो सब मैं आपको शो कर रहा हूँ, क्योंकि विद प्रूफ के साथ। तो भैया फिर क्या होता है कि 7 दिन बाद शाम के मोबाइल पे 6:30 बजे के करीब करीब मैसेज आता है, सबसे बड़ी अमाउंट 20,000 रुपया उसने शकीर खान से रिसीव किया है, मतलब 40,000 किया उसका, हाफ उसने मेन बंदे को दिया। तो भैया आप सीधा सीधा समझ सकते हो कि ये चल क्या रहा है, ये हो क्या, कितना बड़ा बिजनेस चल रहा है। बट जो मेन बंदा है उसका नंबर ये है 8003104109, ये मेन बंदा है भैया। मेन के नीचे दूसरे नंबर पे शकीर खान, तीसरे नंबर पे मुनफिर खान, और ये चौथे नंबर पे वसीम अकरम है भैया। सारे के सारे बंदे फ्रॉड हैं, इन इनमें से एक की फ़ोटो तो मुझे मिल गई थी जो मेन है शकीर खान की, क्योंकि शकीर खान का जब मैंने नंबर ऐड किया तो व्हाट्सएप पे उसकी पिक शो हो गई। तो क्या होता है, पिक शो होती है तो मैं उसको मैसेज करता हूँ, तो शकीर खान सबसे पहले अपनी पिक रिमूव करता है। देन क्या होता है, मैं ट्रू कॉलर पे फाइंड करता हूँ, उसका नाम शकीर खान ही आता है, तो उसमें शकीर खान ने अपनी फ़ोटो लगाई थी ट्रू कॉलर पे भी। जब ट्रू कॉलर पे कोई और थी और व्हाट्सएप पे और थी, तो मेरे पास दोनों फ़ोटो आ गई जो मैं आपको शो कर रहा हूँ। ये शकीर खान है मेन बंदा, ये भी ये देखो, मतलब अभी बच्चा सा लग रहा है पर काम बड़े बड़े कर रहा है, मतलब मेन ये आ गए। मुनफिर खान और वसीम अकरम की मुझे पिक नहीं मिल पाई, क्योंकि उनके नंबर पे व्हाट्सएप हाइड है, मतलब उन्होंने कोई पिक वगैरह नहीं लगाई। ठीक है, तो शाम मतलब पूरा जोर लगाता है पर कुछ नहीं हो पाता। फिर क्या होता है कि शाम उसको बोलता है कि भैया जो जिस जिसको वो पेटीएम देता है कि भैया देख मुझे मेरा पैसा वापस कर दे, प्लीज़ कर दे। पहले वो नहीं बताता शाम उसको कि मेरा फ्रेंड जो, वो नहीं बताता कि तुम्हारी ड्रिंक मिल रही है। वो नहीं मानता जो दूसरा बंदा फ्रॉडी था, वो बोलता कि भैया कुछ नहीं मिलेगा। तभी क्या करता है शाम, बोलता है कि भाई देख मेरे पास तुम्हारे मुनफिर खान, शकीर खान, वसीम की सारी डिटेल आ चुकी है, और जो मेन बंदा है उसकी डिटेल भी आ चुकी है, अब मैं सबके सब फ्रॉड का केस करूँगा। तो फ्रॉडी बोलता है कि देख भाई तेरे पास ये डिटेल कैसे ही, तो शाम नहीं बताता। शाम बोलता है बस मेरे पास पावर है, ये इतना काम तो मैं कर सकता हूँ खुद के, मैं सारी की सारी डिटेल निकलवा सकता हूँ। तो भैया जब वो फ्रॉडी बात सुनता है, ये बात सुनता है, तो वो सबसे पहले शाम को बोलता है कि मुझे स्क्रीन शॉट सेंड कर। तो शाम क्या करता है, जीमेल के 2-3 उसको जो शकीर खान, वसीम के और मुनफिर खान के जो ट्रांजेक्शन थे उसको सेंड कर देता है। तो वो फ्रॉडी बंदा जो सेकंड नंबर वाला था वो घबरा जाता है कि भैया इसके पास तो सारी डिटेल आ गई, अब हम रगड़े गए, रगड़े गए मतलब हम पकड़े गए। तो वो शाम को फ़ोन लगाता है, शाम को बोलता है कि भैया देखो तो आपका पैसा आपको मिल जाएगा, पर ऐसे नहीं मिलेगा, आपको हमारे गैंग में शामिल होना पड़ेगा। शाम बोलता है कि भाई देख मैं ऐसा काम नहीं करता, तो मेरे पैसे वापस कर दे, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए। तो वो क्या करता है, वो शाम को फोर्स करता है कि भाई देख हम अपने बंदे मेन बंदे को पैसा सेंड कर चुके हैं, अब हमारे पास कुछ भी नहीं है, अब तुम अपने बिहाफ पे करो। तो शाम सोचता है इस बारे में, शाम मुझे कॉल करता है, मैं कहा भैया देख एक बार तो ऐसा करना पड़ेगा, मतलब किसी के साथ फ्रॉड नहीं करना, पर हाँ उसको शो करना है कि वो उनकी गैंग में शामिल हो चुका है। तो वो क्या करता है, वो बोलता है कि भैया एक नंबर लो और उस पर 2 ऐड डाल दो, फ्रॉडी बोलता है शाम को। तो शाम क्या करता है, शाम उसको झूठ बोल देता है कि ठीक है भाई मैंने ऐड डाल दी है। तो शाम को वो बोलता है कि भैया देखो नंबर आपके पास आपके प्रूफ वाले हैं, शाम बोलता नहीं मेरे पास जो नंबर है वो फेक है, होते तो प्रूफ वाले ही हैं, बट वो शाम उसको फेक बताता है, क्योंकि अगर वो प्रूफ वाले बता देता तो वो बोलता है कि भैया देखो मुझे नंबर दो मैं करके देता हूँ। तो वो क्या करता है, शाम को बोलता है कि भैया, तभी जब शाम ये बात बोलता है, मेरा फ्रेंड ये बात उसको बोलता है कि भैया भी मेरे पास नंबर फेक हैं, पेटीएम भी चलता है, KYC है, सब कुछ है इसमें। तो फ्रॉडी बंदा बड़ा एकदम से चकन्ना हो जाता है, वो बोलता है कि यार कमाल है, इसको कैसे नंबर मिल गया ये KYC वाला, पेटीएम वाला, विदाउट प्रूफ। तो फ्रॉडी बंदा उसको बोलता है कि भाई देख तुझे कैसे मिला ये नंबर। तो शाम जब वो ये क्वेश्चन उसे पुट करता है, तो शाम समझ जाता है कि वो बंदा अभी उसके झांसे में आ रहा है। तो शाम कुछ सेकंड बाद, पहला कुछ सेकंड सोचता है, बोलता है कि भैया मेरे पास चेक है मेरा, मैं ले लूँगा, मेरा बंदा लगा हुआ है, मैं अपने पैसे वो पैसे का नंबर ले लेता हूँ। तो वो बोलता है कि बंदा ठीक है भैया तू ऐसा कर, फ्रॉडी बंदा बोलता है कि मैं तुझे पैसे देता हूँ, तुम मुझे दे 2 नंबर दिला दो।
श्याम के मन में फिर स्कीम आ जाती है, वो बोलता है कि भाई देख पैसे दे, कोई बात नहीं नंबर ले, पर वो नंबर बंद होंगे, मतलब आपका पेटीएम चलेगा वो, बट उसमें वो कॉल नहीं लगेगी। तो वो फ्रॉडी बोलता है ठीक है भैया कोई बात नहीं, मुझे आप नंबर दो, मैं क्यों 8,000 रुपया अपने बॉस को दे रहा हूँ इस चीज़ का। जब उसने ये बात बोली तो एक क्लियर होगी कि वो जो मेन बंदा है ना, वो उसके 8,000 रुपया लेता है और वो विद KYC पेटीएम सारा नंबर वो उसको प्रोवाइड करता है, सारी विदाउट सारे प्रूफ। अब देखो कितना बड़ा गेम चल रहा है। और 8,000 रुपये में उसने ये भी बताया कि भी 9,000 रुपये में एक्सिस और PNB अकाउंट वो खुला खुलाया दे देता है। ये बात सुनते ही शाम बड़ा एकदम से शॉक्ड हो जाता है कि भैया ये सब चल रहा है। पर शाम कोई कंट्रोल कर लेता अपने इस फीलिंग को और वो फ्रॉडी को बोलते हैं कि ठीक है भैया मुझे पैसे दे दो। तो फ्रॉडी बोलते हैं कि ठीक है भैया आप कहाँ पे हो, मैं वहाँ पे आके आपको मतलब पैसे दे दूँगा, आप मुझे पेटीएम वाले नंबर दे दो। शाम कहता है ठीक है आ जाओ, कहाँ पे मिलना है। तो वो बोलता है कि ठीक है आधे घंटे तक मैं आपको कॉल करता हूँ और आपको बताता हूँ कि कहाँ पे मिलना है। तभी आधे घंटे तक फ्रॉडी शाम को कॉल करता है और बोलता है कि भाई देख मिलना मुलना नहीं है। जब उसने ये बात बोली तो शाम के माइंड में आ गया कि साले को डर हो गया कि कहीं साला मार मूर ही ना दे जब मिलने के बाद। तो वो क्या करता है, फ्रॉडी बोलता है कि भाई देख तू मुझे नंबर दे दे और मैं तेरे अकाउंट में पैसा डाल देता हूँ, ठीक है। तो शाम क्या करता है, शाम बोलता है कि ठीक है पर सबसे पैसा पहले लूँगा मैं, पैसा लेने के बाद आपको नंबर साथ में साथ दे दूँगा। पहले तो वो नहीं मानता, पहले वो बोलता है, फिर शाम बोलता है कि ठीक है भैया 5,000 रुपये में आपको एक नंबर दे दूँगा, 5,000 रुपये में 8,000 रुपये में दो नंबर दे देता हूँ, मतलब 4,000 रुपये में। तो वो बंदा मान जाता है, वो बोलता है ठीक है भैया आप मतलब मुझे नंबर दे दो और पेटीएम में पैसे कर देता हूँ। शाम फिर बोलता है कि भैया पेटीएम पहले पैसा पहले बाद में नंबर। तो वो फ्रॉडी क्या करता है, कहता है ठीक है मैं अभी पैसे देता हूँ। वो फ्रॉडी उसके शाम के अकाउंट में 5,000 रुपया सेंड कर देता है। फ्रॉडी भी फ्रॉडी था तो उसने क्या किया, उसका उसका पैसा ही वापस कर दिया, ज़्यादा नहीं किया, क्योंकि साले फ्रॉड लोग होते हैं वो किसी को ज़्यादा पैसा नहीं देते, वो जिससे साथ फ्रॉड करते हैं अगर फ्रॉड पकड़ा जाता है तो उसको उतना ही पैसा वापस करते हैं। तो उसने भी सेम ही किया, पैसा उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र किया पेटीएम के नए नंबर में। तो शाम सबसे पहले क्या करता है, पुलिस स्टेशन जाता है, पेटीएम में वो जो फ्रॉड उसका नंबर था उसका नंबर को बंद करवाता है और जो उसका पेटीएम का सबका था उसकी डिटेल सारे पुलिस वालों को दे देता है। तो उसके बाद शाम उसको कॉल करता है, देख भैया मेरे पैसे मुझे मिल गए, अब तू जोर लगा ले, अब सारी की सारी डिटेल तुम्हारी मैं पुलिस लोग को दे रहा हूँ। जब इतनी बात सुनता है तो वो फ्रॉडी फ़ोन बंद कर देता, फ़ोन कट करता है, बाय बोलता है, कट करता है और बंद कर देता है। मतलब उसके बाद शाम ने इतना ट्राई किया, इतना ट्राई किया और उसको फ़ोन नंबर कनेक्ट ही नहीं हो पाता, बंद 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 बंद, बस उन्होंने बंद कर दिया। मतलब कि भाई वो बंदे पता नहीं, इससे साफ क्लियर होता है कि वो अब जो नंबर बंद करेगा एक नंबर और विदाउट प्रूफ लेगा, वो हटेंगे नहीं, वो हटते नहीं यार, वो बिल्कुल डरते नहीं, वो साले कर ही ये काम रहे, उनका धंधा ही ये बन चुका है, उनका पैसा कमाना। राजस्थान में कुछ एरिया ऐसे हैं जहाँ पे वो सोचते हैं कि ठीक है भैया झूठ बोलो, इतने बेरोजगार हो चुके हैं वहाँ पे कि झूठ बोलो पैसा कमाओ, यही हमारी गेम है, यही हमारा फ्यूचर है। वो डरते इसलिए नहीं है क्योंकि अगर वो डर जाते हैं, वो हमको अपना डर शो कर देते हैं तो वो पकड़े जाएंगे। अगर वो अपने अपने ओरिजिनल नंबर से भी ये कर रहे हैं ना तो वो सीधा बोलते हैं कर ले, और हम कर भी नहीं सकते क्योंकि जब वो ऐसा बोलते हैं हमें लगता है कि यार क्या पता इसके पास फ्रॉड वाला नंबर, हम क्या करेंगे, पकड़ा कोई और जाएगा, और हम करते भी नहीं। मोस्ट ऑफ सब लोगों के पास फ्रॉड नंबर है और उसमें से 2 या 3% होंगे जिनके पास ओरिजिनल नंबर है और ये काम कर रहे हैं, उनका गैंग है पूरे का पूरा। बट मैं आपको 4 नंबर जो बता रहा हूँ वो 4 नंबर मेन है। और हाँ रही बात शाम को पेटीएम का कैसे मिला, तो पेटीएम कंप्लेन करने के बाद FIR शाम उनको Gmail ID में पेटीएम वालों को FIR सेंड कर देता है, उसके बाद वो उसका नंबर ही बंद कर देते हैं। और ये जो सारी मेन स्टोरी है, जैसे हमने मतलब कि शाम मेरे फ्रेंड दोनों और मैं हम तक उन तक पहुंच सके, तो भाई रिक्वेस्ट करते हैं, फ्रॉड बहुत हो रहे हैं, ये नया फ्रॉड नहीं है, ये कोई बहुत पुराना फ्रॉड है। तो पहली बात, अगर आप भी इतने पढ़े लिखे हों, हमको भी पता है कि हम बिना देखे बिना समझे यकीन कैसे कर लें, बट जब वो ऐसे आईडी प्रूफ दिखाते हैं तो बंदा इन जानसे में आ सकता है, आराम से आ सकता है। मैं भी आ गया था, श्याम प्रकाश भी आ गए थे, श्याम और आकाश भी आ गए थे, तो कोई और क्यों नहीं आ सकता। तो भैया ये तो
मतलब उनकी गेम बन चुकी है। ये तो 20,000 का फ्रॉड जो मैंने शो किया ना, ये 20,000 का फ्रॉड 90,000 के फ्रॉड के आगे कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो ये सारी गेम है, ये सारी स्टोरी है भैया। इस वीडियो को इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि आपको पता चल सके कि ये, और अपने बिहाफ पे आप एक्शन लेना, कोई भी लेना हो। इन बंदों तक पहुँचना कैसे, टीम बना के पहुँचना भैया, अकेले नहीं। क्योंकि अगर आप अभी के अभी सारे कॉल लगाना शुरू कर दोगे ना, तो वो बंदे नंबर बंद कर देंगे। पर हैं उनके ओरिजिनल, और जो मैंने आपको शकीर खान की फ़ोटो सेंड शेयर की है ना, वो उसकी ओरिजिनल फ़ोटो है, और सारे के सारे नंबर भी ओरिजिनल है। तो भैया आप अपने बिहाफ पे उनको पकड़ना। सबको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, सब एक एक करके कॉल मत लगाना, सब पुलिस स्टेशन में जाएं, एक टीम बनाएं और उनके साथ ये काम करें। अगर आपको प्रूफ की ज़रूरत पड़ी, जैसे ये जीमेल आईडी के स्क्रीनशॉट, वो भी मैं आपको सेंड कर दूंगा। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है, बट मैं आपकी फिर भी हेल्प करूँगा कि मैं आपको वो सेंड कर दूँगा, ठीक है। और भैया, भाई और बहनों, ये वीडियो को शेयर ज़रूर करना कि आप लोग इन आजकल जो फ्रॉड हो रहे हैं उनसे बच सकें। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब जरूर करो, बेल आइकन नूं दबाओ, ताकि अगे जाके तुहानूं वीडियो होर देखण नूं मिल जाण। ते सॉरी, मैं हिंदी नूं पूरा जोर लगाता कि मैं हिंदी चंगी तरह बोलां, पता नहीं बोली गई कि नहीं बोली गई, बट मैं ट्राई करदा कि मैं हिंदी वधिया आपदी कर लवां। तां थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग, बी हैप्पी, थैंक यू।